वालेकुम दोस्तों, मैं आज फिर आपको मंडी दिखाने आया हूँ। बच्चे देखो छोटे से घने जाओ बच्चों को 2000 का एक बच्चा है। मत कर सौदा हो रहा है बच्चों। 8 बच्चे 13,000 में। वाइकड़ो बच्चों घने जो 3,000 का एक बच्चा है। देख लें जिस भाई को चाहिए तो। घणे जो बच्चो एकड़ो यार नुकसान दे दबा के बनाना सही घणे जो एकड़ो बच्चो साईं नटा जेके छदणा 2000 फी दाणो आ बाकी वडा जेके थोड़ा ओए साईं के 3500 रुपया दाणो आ ओने का जेके थोड़ा 2700 रुपया वाली चुनी सरसा खयो हलियो बदाणा दे बड़े जो है वो 3000 2700 रुपया वडा जेके हैं बा वडा 3500 रुपया दाणो 3500 का है के बड़ा जो है। बाकी ये 2500 के हैं सब। बटेरो घणे जो 500 रुपया किलो। अभी चलते हैं, यहाँ तितर रखते हैं, वो तितर आपको दिखाते हैं। हमारा तो दे रहे बादी दो मला पे ज्यादा ही गरम भी बता के तई थी यो क्यों तो बोले
अरे तू है कार्यक्रम आगे मस्ती कराना है। ताले भी चोली दे देखो थोड़ा बाहर पग पर आइला क्या नंबर है लतीफ का क्या नंबर इमरान क्या इमरान का ज़्यादा टोपी लगी हाँ दा मुझे खाएगा हाणे खोलिया सब बंद तू आए तेरे ने बदो दने तो सा दुश्मनी बाहर भी पड़ी नहीं यूट्यूब पे रखे तेरे वीडियो पे तेरे चले तू आप भी होसी पटवा होना रो होगा वो बिठो दस कौन लोग बिठो है कौन आए या वही आ गया आने कौन सा इंसान को वजो ना है वजो मानो पुछदे केड़ा हुआ इमरान को पुछदे केड़ो आ तितर आ खुलदा है बोली तम कसम गाँव का चलो यहाँ मत करना तितर तेरे आवाज भला है तितर भी तेरा भला है